तो हेलो फैमिली, गुड मॉर्निंग। आशा करता हूँ आप लोग भगवान की कृपा से अच्छी है। चलो हम लोग थोड़ा घूमते हैं मेरे घर में और मेरे गाँव में क्या क्या हो गया। रात को इतना बारिश आया, पूरा रात को बारिश आया और कल भी पूरा दिन को बारिश आया था, तो पूरा फ्लड हो गया होगा। चलो देखते हैं। हमारे यहाँ तो ज़्यादा नहीं है, लेकिन गुवाहाटी में बहुत हो गया है। यहाँ पे छोटी सी ब्रिज था और वो हमारा पेडी फील्ड वो भी पानी से भर गया। तो नदी का ब्रिज ही नहीं है अभी। ये पूरा रात भर बारिश आया और कल दिन भर भी बारिश आया, इसलिए शायद इतना पानी हो गया। चलो गाँव में थोड़ा उधर थोड़ा आगे चलते हैं। उधर किसी के घर में पूरा पानी हो गया। हाय फैमिली, मैं अपना घर से थोड़ा दूर 3 किलोमीटर दूर छोटी सी टाउन है, तो वहाँ पे जा रहा हूँ।
हम लोग कुछ दिन पहले ही इतना अच्छा से काम करके गया था, अभी देखो ये क्या हाल हो गया। मैं वापस घर पहुंच गया हूँ। अभी मछली पकड़ने का कोशिश करूँगा, थोड़ा सा मिलता है नहीं मिलता है देखता हूँ। हो सके तो मैं आप लोगों को भी थोड़ा सा दिखाने का कोशिश करूँगा।